ब्रज में भगवान के आने के 3 कारण। पहला, भगवान का आगमन का हेतु रेणु अर्थात ब्रजरज, भगवान इसलिए आए। रेणु पर ब्रजरज। दूसरा, भगवान का अवतार वेणु। वेणु कौन है? साक्षात हमारे उपनिषद में लिखा है साक्षात शंकर जी ही कृष्णावतार में श्री कृष्ण की बंसी का रूप धारण करके आए। उपनिषद का वाक्य। रेणु, वेणु और धेनु, 3 के लिए भगवान ब्रज में आए। रेणु, वेणु और धेनु।